हेलो दोस्तों, मेरा नाम रियोन है और आप देख रहे हैं मेरा हिंदी चैनल रियोन प्रकाश नाइक। तो मेरे वीडियो को स्टार्ट करने से पहले ये बात बता देना चाहता हूँ कि अगर आप मेरे चैनल पे न्यू हैं तो कृपया करके मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए, क्योंकि मैं रोज़ाना एक नई वीडियो अपलोड करता हूँ जो कि 100% रियल होते हैं। तो ठीक है, मैं अपने वीडियो को स्टार्ट करता हूँ। जैसे आपको पता होगा, हमारे सीओसी में दो न्यू इवेंट्स लीक हुए हैं, जो कि वीकेंड गेम्स एक इवेंट का नाम है और एक मिड ग्राइंडर जिसमें कि वेल्टरी और रेसपेल के का इवेंट है। और ये वीकेंड गेम्स मतलब क्लैन गेम्स जो अभी आ चुके हैं, तो मैं आपको पहले दिखाऊंगा कि इसके एक चीज़ बता देना चाहता हूँ। इसको आप यूज़ कीजिए, मतलब एक सिंपल वाला ही काम लीजिए जिससे कि आपको फ़ायदा हो सकता है। अगर आप हार लेंगे तो शायद आपके लिए इम्पॉसिबल हो भी सकते हैं कि मैं इजी वाला जैसे लेता हूँ। ये गोल्डन अभी मेरे पास नहीं है, क्या मेरा फोन में ये बहुत टाइम लगेगा, स्टार्ट में बहुत टाइम है, तो ये भी बहुत बोल रहे हैं। 5 ऑब्स्टेकल्स फ्रॉम योर होम विलेज और बिल्डर विलेज, ये सिंपलेस्ट है। इसको स्टार्ट करके दिखाता हूँ आपको। ये तो मैं अपने बिल्डर हॉल के और जाता हूँ और क्लॉक टावर को फ्री में बूस्ट कर लेता हूँ और फ्री ओन शिट मैन तो छोड़ो। इस साइड भी मैं एक दो तीन चार हमको हमारे क्लाइंट का स्कोर 50 हो चुका, मेरा और मेरा भी स्कोर 50 हो चुका। तो देखते हैं, ये हार्ड है। ठीक है दोस्तों, अभी आपको दिखाने वाला हूँ वेल्टरी और एक अटैक में चलते हैं। सिंपल सा बेस चूज करेंगे। थोड़ा सिंपल दिख रहा है, लेकिन हम इसको नहीं करेंगे क्योंकि इसका बेस भी मैक्स आउट हो चुका है। वॉल्स मैक्स नहीं था, चलो वॉल्स मैक्स नहीं है, डिफेंस मैक्स नहीं है, तो करना चाहिए टॉनल टेन को नहीं और हाँ ये टॉनल 9 पे है और इसमें लूट गोल्ड ठीक है। एक जन छोड़ देता था कि इनका ध्यान भटक गया। Come on, fast! Break the walls. अभी सब जन सोच राइडर्स को फेस्ट और कोई साइड से
मैन। भाई स्टार हो जाए, स्टार हो जाए भाई। तो कोई किंग और किंग कहीं पर था। और बाकी प्लीज मैन, प्लीज इस टाइम खत्म होने से पहले इस चीज को करा करके भाई। फास्ट वो फास्ट फास्ट। मुझे मिल गया 54 स्टार हो तो हो चुका है कम से कम। देखते हैं भाई इसको तोड़ पाता है या नहीं पता है। फर्स्ट फर्स्ट बहुत जगह शिट मैन। अपने फंक्शन में हमको 50 स्टार को मिल गया और 80% का बोनस भी हमको मिला। अभी तो मैं थोड़ा देखता हूँ उसमें कितना जस्ट मल्टीप्लेयर बेटर सुनना पड़ेगा। तो क्या करते हैं पहले इनको 6 को लेते हैं, बाकी को ड्रैगन भी ले लेंगे। विजर्ड्स ले लेते हैं। ओके दोस्तों मेरा वीडियो इतना ही था। और अब मैं उम्मीद करता हूँ कि आपको मेरा वीडियो पसंद आया होगा। ओके दोस्तों इतना ही था मेरा वीडियो। तो मिलते हैं अगली बार। उतने के लिए थैंक यू।